गाइस अभी हम निकल रहे हैं सैला कुई से बाहर। अभी समय हो रहा है 7:30। सबसे बड़ी बात है कि इधर का एक हैंड गार्ड गायब हो चुका है मेरा। कल पता नहीं सैला कुई में किसने तोड़ दिया और भाग गया। और हॉर्न सुन रहे हो तुम? लग रहा है एक हॉर्न भी गायब हो चुका होगा इससे। अभी इधर कोई मैकेनिक दिख नहीं रहा, नहीं तो मैं इसको भी निकलवा देता। चलो मिलता हूँ मैं आपसे आगे देहरादून में। वैसे देहरादून में ही तो यार। अभी हल्का हल्का कोहरा लगा हुआ है। कोशिश ये करते हैं कि आराम आराम से चलेंगे फिलहाल। अभी हम आ चुके हैं, एक देहरादून में शॉप है तो राव रिपेयरिंग सेंटर में अभी हम इसको खुला रहे हैं। यहाँ से खुलाना है क्योंकि 4 घंटे का रास्ता और है। अभी अपना बैग भी लगा है सही से। गूगल मैप जिंदाबाद। जय 1 घंटा घर पहुँच गए। अरे मतलब लोग इधर उधर बिना देखे हुए चल रहे हैं भयंकर। मैंने कुरच दिया था उसको आज। तो ये पहले मैं यहाँ से नीचे जाता था, अब मैं यहाँ से सीधे आगे जा रहा हूँ। अबे यार ये था यार वो रास्ता भयंकर, में यहाँ उल्टा आ गया। जैसे लग रहा है मेरा कैमरा टेढ़ा हो गया। अभी यहाँ से बहुत है यार। एक तो हॉर्न की हो गई यार दिक्कत। हॉर्न ऐसे बज रहा है टिक टिक पिप पिप करके। टर्न ऑन ऋषिकेश चंबा टिहरी रोड। तो भाई बाईपास क्रॉस करके आ चुके हैं हम ऋषिकेश में। बाईपास मुझे लगा पता नहीं कितना दूर जाएगा भयंकर है, तो यहीं पे निकला। पर ठीक है थोड़ा बहुत डिस्टेंस कम हो गई। थोड़ा बहुत क्या बहुत ही ज़्यादा समझ लो। भाई मेरे को लग गया बहुत गंदा वाला ठंडा। तो फटाफट से कहीं पे धूप पे रोकनी पड़ेगी गाड़ी। तो देखते कहीं पे थोड़ा बहुत खुली जगह मिलेगी तो रोकते हैं गाड़ी को। तो मेरे हिसाब से ऋषिकेश है भाई। इस अभी भी हवा इतनी तेज़ चल रही है, ठंडे लग रही है भाई। मुझे लग रहा है स्लो ही चलानी पड़ेगी आधे रास्ते तक। तो स्लो ही चलते हैं अभी घर। अब मिलता हूँ अभी आगे आपसे। तो भाई ऐसे लोग भी बड़े ख़तरनाक होते हैं जो कि अभी स्कॉर्पियो चल रही है, पौड़ी की गाड़ी है। दोनों शीशे बंद है इसके, साइड मिरर मतलब साइड मिरर बंद है। ऊपर से क्या फ़ोन पे लग बात कर रहा है बंदा। पड़ेगा इसको। अगर कोई ओवरटेक कर रहा है तो साइड से देखना भी कहाँ से है, ऊपर से हॉर्न भी कहाँ से सुनेगा। फ़ोन पे कान पे तो फ़ोन लगा रखा उसने। चलो ये भी बड़े हैवी ड्राइवर हैं। तो भाई अभी हम पहुंच चुके हैं तोता घाटी। तोता वल्ली वल्ली तोता तोता तोता। अबे यार तोता घाटी वहाँ है। सीरियसली बोलो तो यहाँ से बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त दिख रही है भाई, भयंकर ही देखने में लग रहा है। मतलब कुछ है झकास वाला और उतनी खतरनाक भी मतलब घर। भयंकर क्या भयंकर फूट रखा है ट्रक, बहुत गंदा। क्या हो भाई यहाँ पे? कोई गाड़ी वाड़ी चली गई पानी में?
भाई इधर पे भीड़ बहुत तेज लगे, कोई गाड़ी कह रहे गिर गई नीचे। कहाँ पर से वेर इधर से तो ना गई। फम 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 फम। तो भाई कोई गाड़ी गिर चुकी है यहाँ पर नदी में, अभी रेस्क्यू चल रहा है वहाँ। बाकी सारी टीम तो आ रखी है। कहाँ पर गिरी है कोई पता नहीं।